उत्तर प्रदेश दिवस 2026 एवं नेताजी सुभाष चंद्र बोस की जयंती के अवसर पर शुक्रवार को जनपद चित्रकूट में चित्रकूट इंटर कॉलेज परिसर में नागरिक सुरक्षा के अंतर्गत ब्लैकआउट मॉक ड्रिल का सफल आयोजन किया गया। शाम 6 बजे शुरू हुई इस मॉक ड्रिल में हवाई हमले की काल्पनिक स्थिति उत्पन्न कर पूरे परिसर में ब्लैकआउट किया गया। अभ्यास के दौरान घायलों को सुरक्षित स्थान पर पहुंचाने, प्राथमिक उपचार देने और एम्बुलेंस के माध्यम से अस्पताल भेजने की प्रक्रिया का लाइव प्रदर्शन किया गया। स्वास्थ्य विभाग, फायर ब्रिगेड, विद्युत विभाग, पुलिस, होमगार्ड और सिविल डिफेंस सहित सभी विभागों ने आपसी तालमेल के साथ अपनी भूमिका निभाई। इस अवसर पर जिलाधिकारी पुलकित गर्ग ने कहा कि इस तरह के मॉक ड्रिल आपातकालीन परिस्थितियों से प्रभावी ढंग से निपटने के लिए बेहद आवश्यक है और इससे आम जन में आपदा प्रबंधन को लेकर जागरूकता बढ़ती है।